بسم الله الرحمن الرحيم. سليم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال: إن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم توضأ فمسح بناصيته وعلى العمامة وعلى الخفين. رواه مسلم. حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا اور آپ نے اپنے پیشانی مبارک کے بالوں پر مسح فرمایا اور اپنے امامے پر مسح فرمایا اور خفین پر. یہ واقعہ سفر کا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے، آپ نے وضو فرمایا، اس کے بعد آپ نے آپ کے سر مبارک پر امامہ شریف تھا، دستار شریف، آپ نے اس وقت سامنے والے حصے پر مسح فرمایا. اس طرح سے آپ نے اس حصے پر ایسے مسح فرمایا، دست مبارک پھیرا اس پر، پھر آپ نے یوں کیا، پورے امامہ شریف کو پھر درست کر لیا. دو باتیں ہو گئی. پھر آپ نے اس کے بعد اپنے جو آپ کے خود پہنے ہوئے تھے چمڑے کا موزہ، اس پر آپ نے ایسے مسح فرمایا. اب اس میں تین چیزوں کا تذکرہ ہے. ایک تذکرہ ہے کہ آپ نے پورے سر مبارک پر اس وقت مسح نہیں فرمایا. اصل عادت شریفہ کیا تھی؟ اصل عادت شریفہ پورے سر مبارک کا مسح فرماتے تھے، امام شریف اتار کے کسی کے ہاتھ میں دیتے تھے، یا اگر اپنے دولت خانے میں ہوتے تھے تو کسی جگہ رکھ لیتے تھے. یہ اصل عادت شریفہ یہی تھی. اس موقع پر آپ نے سامنے والے حصے پر مسح فرمایا، ایسے تھوڑا سا یوں کیا، اس کے بعد پھر درست کر لیا آپ نے امام شریف کو. آپ دیکھنے والے نے دیکھا کہ کچھ تو مسح ہوا سر مبارک پر اور کچھ مسح ہوا کس پر؟ امام شریف. لیکن دستار کے اوپر، امامے کے اوپر مسح کرنے کا کوئی قائل نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے. اگر کوئی پھر یوں ہی کرے گا مسح، پھر تو مسح ہونا چاہیے، لیکن نہیں ہوتا. ٹوپی کے اوپر بھی مسح نہیں ہوگا، مطلب ٹوپ چکالس پیٹ تو پیٹے پھر نون کیا آتھا. مسح نہیں ہوگا. اسے یہ قرآن پاک نے فرمایا سر کے اوپر مسح کر لو، یہ مسح ٹوپی کے اوپر ہوا، ٹوپی اتارنی ضروری ہے. ایسے جو ماں بہنیں ہیں، اگر ان کے سر پر سکارف ہے اور کوئی دوپٹہ وغیرہ ہے، وہ اوپر سے یوں کرنا چاہے اس کی اجازت نہیں ہے، بلکہ اس کو ہٹانا ضروری ہے. تو اس میں کیوں فرمایا کہ آپ نے امامہ پر بھی وضو فرمایا، وہ مسا کیا. اصل میں جب آپ نے امامہ شریف کو پیچھے تھوڑا کر لیا، سامنے والے حصے کو یوں دست مبارک پھیرا، پھر تو ظاہر سی بات ہے، تو جب تک اس کو ٹھیک نہیں درست نہیں کریں گے تو ہاتھ تو لگانا ضروری ہے نا. یوں دست مبارک لگا کے اس کو درست کر لیا. تو اس لیے اب راوی نے کیا دیکھا؟ راوی یہ سمجھے کہ کچھ تو مسا ہوا سر مبارک پر اور کچھ امامے پر ہوا، تو ورنہ ظاہر سی بات ہے اگر امامے پر مسا ہو جائے تو پورے امامے کا ہونا چاہیے. تو امامے کے اوپر، ٹوپی کے اوپر، سکارف کے اوپر، دوپٹے کے اوپر مسا جائز نہیں ہے. اب سوال یہ ہے کہ مسا کتنا فرض ہے، یہ اصل مسئلہ ہے. قرآن پاک نے فرمایا وامسحوا برؤوسکم، اپنے سروں کا مسا فرماؤ، مسا کر لو، تو اس میں سر فرمایا. تو اس روایت نے اس قرآن پاک کی اس آیت کی گویا کی وضاحت کر لی، ایک بٹا چار فرض ہے، ایک بٹا چار فرض ہے. آپ اردو کتاب دیکھ لیجئے، پڑھ لیجئے، اس میں لکھا گیا وضو میں چار فرض ہے: چہرے کا دھو لینا، بازوں کا دھو لینا کوہنیوں سمیت، چوتھا ہی سر کا مسا کرنا، اور دونوں پاؤں کو ٹکنے سمیت دھونا. یہ کتاب میں رکھ کر، یہ چوتھا ہی سر کیوں لکھا ہے وہاں؟ پورا سر کیوں نہیں لکھا ہے؟ وہ اس لیے کہ چوتھائی سر کا مسا کرنا فرض ہے. کیا ہے؟ اس سے کم اگر ہوگا تو وضو ہی نہیں ہوگا. پورے سر کا مسا کرنا یہ سنت ہے، یہ
और अगर पूरे सर का मसा करना फर्ज होता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चौथाई पर मसा क्यों कर फरमाते, तो पूरे सर मुबारक पर कर लेते। तो ये उस रिवायत उस आयत की वजाहत करने के लिए आपने ऐसा किया कि सर मुबारक पर जितना फर्ज था उतना पूरा कर लिया, ये बताने के लिए इतना तो फर्ज है, इतना तो फर्ज। दूसरी बात यह है कि उस वक्त इमाम शरीफ आपके सर मुबारक पर था, इसलिए पूरे सर मुबारक का मसा आपने उस वक्त नहीं किया, तो यह बताने के लिए। हालांकि उस वक्त भी सर इमाम शरीफ दूसरे को दे सकते थे, आप ले लीजिए इसको रख लीजिए, लेकिन आपने देखा कि मजबूरी की हालत में अगर आदमी सिर्फ एक बटा चार का मसा कर लेगा तो काफी है, यह आपने फरमाया। वो आल खुफैन, खुफ किसे कहते हैं, यह मसला तो बहुत ज्यादा है आजकल। वो यह है कि असल तो है पांव का धोना, कुरान पाक ने फरमो वह अर्जुलकुम इलल काबैन के खोर छलियों से गोड़ है, तात मन गश्त कहां रस होश रोजिंग की ही। असल तो कुरान पाक का हुक्म तो वही है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चमड़े के मोजे के ऊपर या जो चमड़े की तरह हो जैसे रेक्सिन वगैरह जिसमें पानी न छने उस पर वजू मसा करने की इजाजत दी है। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह पहले फरमाते थे कि भाई पांव को धोने जरूरी है, फिर हजरत फरमाते हैं कि अगर 70 सहाबा की रिवायतें मेरे पास पहुंच गई, कितनी 70 सहाबा, और बिल्कुल ऐसा जैसे दोपहर का सूरज, तब जाके मैं कायल हुआ इस बात का कि हां खुफ पर मसा जायज है। तो खुफी पर मसा होना चाहिए, खुफ के अलावा जो ऊनी सूती ये मोजे होते हैं इन पर मसा की इजाजत नहीं है। इस मसले के ऊपर पाकिस्तान के शेखुल इस्लाम और चीफ जस्टिस मौलाना मुफ्ती तकी साहब उस्मानी दामत बरकातुम ने मुस्तकिल किताब लिखी है, उसमें ये साबित कर दिया है कि असल तो फर्ज है पांव का धोना, अब इजाजत है अगर चमड़े का मोजा पांव में पहना हुआ हो या वो चीज जो चमड़े जैसी हो। उसके लिए तीन शर्तें हैं कि अगर पानी ऊपर से डाले तो पानी नीचे न चला जाए, आप इसमें तौरंत अपारिय फोर कोई आदमी चलना चाहे तो चल सके, चलने का मतलब ये नहीं कि अपने घर में यहां से वहां चल रहा है, नहीं, जिसको अमूमन हम जूता कहते हैं जिसको आदमी पहनकर चले और चलना उसमें उसके अंदर मुमकिन हो, और बगैर ही बांधे बंध जाए, डोरी पर पेड़ गांडने के यानी इतना मोटा होना चाहिए। नायलान मोजा तो आप कहेंगे साहब वो तो बिल्कुल खुद ही रह जाता है पिंडली के ऊपर, नहीं उसके अंदर नायलान भरा रहता है, प्लास्टिक शासन था मंजिलास्टिक विंतोस प्लास्टिक विंतोस तब वो ठहरता है, अगर वो उससे निकल जाएगा तो वो तो फिर ठहरता ही नहीं। तो बहरहाल खुद के ऊपर आपने मसा फरमाया है। जो जौरब वगैरह वाली रिवायतें हैं तो वो चूंकि या तो वो वाजे नहीं है या तो जौरब से मुराद वहां खुफी है, बहरहाल तमाम हजरात ने यही इमाम अरबा का इसमें इतफाक इख्तलाफ किसी का नहीं, ये सुन लीजिए इमाम मालिक रहमतुल्लाह के भी यही है कि भाई चमड़े के मोजे पर मसा होगा, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के यहां भी यही है, इमाम शाफी अलैहि रहम के अभी इमाम अहमद सबके यहां यही है कि आम मुल्क पर मसा जायज नहीं है। यहां कश्मीर में ज्यादा है, सर्दी आ गई आप पांव धोने बहुत मुश्किल है, इसलिए लोग मसा कर लेते हैं किसके ऊपर, आम मौजू के ऊपर। अगर किसी भी इमाम के नजदीक जायज होता तो अवलन तो अपने इमाम को छोड़कर दूसरे के कौल पर अमल करना ये तो आदमी के गोया की सहूलत की वजह से ऐसा कर रहा है, लेकिन इसमें तो इजाजत ही नहीं किसी की, अइम्मा अरबा इस पर मुत्तफिक हैं। और जो हजरात आजकल इस पर जोर देते हैं कि भाई मसा जायज है मसा जायज है, उनकी किताबों में उनके बड़ों ने लिखा है कि मसा जायज नहीं है आम मौजू पर, इसलिए इसका बहुत ख्याल रखना चाहिए, अपनी नमाज को खराब नहीं करना चाहिए। खासतौर से इमामों को चाहिए कि वो बिल्कुल मौजू के ऊपर मसा न करें, इसलिए कि उम्मत की नमाज का मसला है। ये रिवायत मुस्लिम शरीफ में है। बहरहाल इसमें यह फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू फरमाया, उसके बाद सर मुबारक का मसा फरमाया, लेकिन नासिया, नासिया कहते हैं सामने वाले हिस्से को, नासिया कहते हैं सामने वाले हिस्से को, तो एक बटा चार ये बन जाता है, सर के अगर पूरे हिस्से माने जाए तो चार, ये सामने वाला हिस्सा एक बटा चार बन जाता है। और खुफैन पर आपने मसा फरमाया है, तो खुफैन के अलावा आप कोई इसकी इजाजत नहीं देता है। यहां कश्मीर में हजरत मुफ्ती नजीर साहब ने इस पर किताब लिखी,
मौजू के ऊपर मसा करने का शरी हुक्म, उसमें सारे दलाइल जमा कर लिए, उसके ऊपर किसी शख्स ने एतराज किया और उस पर उसने किताब लिख दी उसके मुकाबले में। बहरहाल फिर उसके ऊपर जो है एक तहकीकी किताब बहुत ही जो जखीम है, मोटी इतनी किताब है, वो शेख उल हदीस मौलाना मुफ्ती मुजफ्फर साहब जो सोपोर के रहने वाले हैं, उन्होंने उसके ऊपर वो किताब लिख दी है, वो बाजार में आ चुकी है। उसमें तमाम दलाइल जिक्र किए हैं और जिस शख्स ने वो किताब लिखी थी उसको बता दिया उसने या तो इबारतें अधूरी अधूरी नकल कर ली है या तर्जमा सही नहीं हुआ या क्या हुआ है। तो बहरहाल वो किताब बाजार में आ चुकी है, क्योंकि फर्ज का मामला है, नमाज का मामला है, अगर नमाज ही नहीं हुई, वजू ही नहीं हुआ तो नमाज कहाँ हो जाएगी। इसलिए आप हजरात किसी रिसाले को पढ़कर और मौजू के ऊपर मसा करके अपनी नमाज को खराब न करें, इसका बहुत ख्याल रखना जरूरी है। आगे रिवायत है हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा की, फरमाती हैं कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहिब्बु तयम्मुन मस्ततुअ फी शानिही कुल्लिही फी तुहूरिही व तरज्जुलिही व तनअलिही। मुत्तफकुन अलैह, ये रिवायत बुखारी और मुस्लिम दोनों में है। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ये फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दाही जानिब ज्यादा पसंद थी। क्या? दाई तरफ से शुरू करना पसंद फरमाते थे। कैसे? जैसे कोई चीज तकसीम करनी है तो दाई तरफ से तकसीम करते थे। आज भी ऐसा ही है, मशाइख ने यही सिखाया है। आप अश्पुंजाई दिन वारिया आसन तो दक्षिण दक्षिण ही, कोई चीज तकसीम करनी हो तो दाई दाई तरफ से तकसीम करना चाहिए। और फरमाए फी शानी ही कुल्ली ही, तमाम उमूर में आप यही पसंद फरमाते थे, क्या कर ले, दाईं तरफ से शुरू कर ली। फिर आगे आपने फरमाया फी तुहूरी ही, वजू में भी आप दाईं तरफ को पसंद फरमाते थे। दाईं का मतलब क्या है? वजू बनाना है तो पहले दाया हाथ फिर बाया हाथ, दाया पाऊ बाया पाऊ। और हज़रत मुजद्दिद अल-पिसानी अलैहि रहमत के बारे में किताबों में लिखा है कि जब आप वजू फरमाते थे तो जाहिर सी बात चेहरे में तो चेहरा तो एक ही है, दो तो है नहीं कि ये दाया वाला चेहरा ये बाया वाला, लेकिन फिर भी चेहरे के अंदर ये दाया वाला तरफ है ये बायां। तो हजरत जब वजू फरमाते थे तो किताबों में लिखा है, उनके जो मुरीदीन थे और शागिर थे वो नकल फरमाते हैं कि हजरत यूं उठा के थोड़ा सा दाई तरफ को उसका इशारा करते थे, इस तरफ से, वह इसमें भी क्या शुरू हो जाए दाई जानिब, तरजीह देते थे इसको। हाथों में तो है ही, बहरहाल बाजू में दो बाजू है, दो पाव है, यह फरमाया आपने। ऐसे ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुसल फरमाते थे तो पहले तो सर मुबारक पर पानी डालते थे, फिर उसके बाद दाएं कंधे पर, किस पर? दाएं कंधे पर, फिर बाएं कंधे पर। यही हुक्म आज भी है कि अगर गुसल देना हो किसी को, खुद गुसल करे तो यही जहन में रखे कि पहले तो सर पर पानी डाले, आहिस्ता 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 से वो पूरे बदन पर जहां तक पहुंच जाए, उसके बाद दूसरा मग्गा उठा के दाई तरफ से क्या कर ले, शुरू कर ले, फिर बाई तरफ को डाल दे। यही हुक्म है मुर्दे का, मुर्दा से अगर गुसल दिमो उसमें भी यही है, पहले उसका वजू बनाया जाए, वजू बनाने के बाद उसका जो है वो सर धो लिया जाए जैसे जिंदा गुसल कर लेता है, उसके बाद उसकी दाई तरफ को पानी डाल दिया जाए, बाई करवट पर खड़ा करेंगे उसको और दाई जानी क्या कर लेंगे, पानी डाल देंगे, पहले दाया कंधा दाई तरफ फिर बाई तरफ। तो यह फरमाया वह तरज्जुली ही, तरज्जुल के माने कंगा करना। तो फरमाती है हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंगा करते थे अपने मोए मुबारक पर, सरी मुबारक पर, तो दाई जाने से शुरू करते थे, कहां से? तो इसमें भी दाई जाने वाली दाई तरफ से शुरू करते, तरज्जुल, तरज्जुल के माने आते हैं कंगा करना। तो आप ये नहीं फरमाए कि सरी मुबारक के ऊपर कंगा करते थे या दाढ़ी मुजाहिर सी बात है, कंगा तो या तो आदमी सर पर कर लेता या तो किस पर, धाड़ी पर। इसने फरमाया दाई तरफ को आप पसंद फरमाते थे, तो मालूम हुआ कि सारी मुबारक पर तो दाई तरफ को शुरू करते थे फिर बाई तरफ, ऐसे दाढ़ी मुबारक पर भी जब करते थे तो शुरू करते थे कहां से, दाई की तरफ फिर बाई तरफ को लेते थे। वतन उल ही, तना उल के माने आते हैं जूता पहनना, नालन इसी से है, नाल कहते हैं अरबी में जूते को, किसको? जूते चप्पल को नाल कहते हैं, इसीलिए उसको कहते हैं नालन। क्या कहते हैं?
कहते हैं नालायन मुबारक। तो ये है जो चीज जूतों में पाओ में पहनी जाती है उसको नाल कहते हैं अरबी में। तो तनाउल के माने आते हैं जूता पहनने में भी आप दाई यानी उनको पसंद फरमाते थे। जूता हो चप्पल हो पहले दाया पैर उसमें डालते थे फिर बाया पैर। यही हुक्म आज भी है कि सुन्नत यही है। और जब निकालना हो तो इसका उल्टा, इसका उल्टा, इसका उल्टा क्या है, गड़कड़ो खोड़ खोर पतकड़ो दुश्मन, पहले बाया पाओ निकालेंगे फिर दाया पाओ निकालेंगे, वो रिवायत आगे आ जाएगी। तो इसमें तो फरमाया तमाम उमूर में फी शानी कुल्ली ही, अलबत्ता मिसाल के तौर पर आपने तीन चीजों का तज़किरा किया, एक वजू का, एक कंघा करने का, एक जूता पहनने का। आगे लिबास के बारे में भी रिवायत आ रही है, ये हो रिवायत। तो ये जो फरमाया हर चीज में दाया, इसमें कपड़ा भी आएगा क्या? कपड़ा जी, आप पाजामा पहनेंगे पहले दाया पांव पहन ले, आप कमीज पहनेंगे पहले दाया पांव दाया हाथ उसमें डाल दे, फेरन पहनेंगे तो पहले दाया, और जब निकालना हो तो पहले बाया निकाले, ये ख्याल रखें और इसकी आदत बना ले। इंशाल्लाह फिर कपड़े पहनने में भी सवाब मिलेगा, कपड़े निकालने में भी सवाब मिलेगा जब वो जहन में रखेगा। ये तो आगे रिवायत है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا لبستم واذا تواضعتم فابدؤوا بأيامنكم। ये रिवायत फरमाते हैं। पहली वाली रिवायत तो थी उसको फैली रिवायत कहते हैं, क्या यानी उसमें हजूर पास का कोई फरमान नहीं है लेकिन आपका अमल है आपका। तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला आपके एक अमल को नकल फरमाते हैं कि आप ऐसा करते थे कि पहले दाई जानिब को पसंद फरमाते थे, तो एक अमल बता रहे हैं। लेकिन ये आगे वाली रिवायत ये कौली रिवायत है, इसमें हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान नकल फरमाते हैं, फरमाते हैं इदा लबिस्तुम, लोगो जब तुम पहनोगे, जब तुम अब क्या पहने आदमी, जाहिर सी कमीज पहनेगा और सलवार पहनेगा, फेरन पहनेगा और जो जो चीजें भी हैं सदरी पहनेगा जो भी चीजें, वैजा तवादा तुम, और लोगो जब तुम वजू बनाओगे, फबदऊ भी अया मिनकुम, तो अपनी दाहिनी जानिब से शुरू करना, दाहिनी जानिब से शुरू। बहरहाल ये हुक्म दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, गोया कि इसके अंदर दोनों रिवायतें आई, कौली रिवायत भी आई और फैली रिवायत भी आई, गोया कि आप ताकीद के ऊपर एक ताकीद हुई कि अमल भी आप इस पे पाया गया और रसूलुल्लाह का एक फरमान भी हमारे सामने आ गया, इसलिए इसमें गोया कि खूब एहतमाम करना चाहिए। आगे रिवायत है सईद इब्न ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, यह सईद इब्न ज़ैद जो है ये वही है, ये हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बहनोई है, इन्होंने इस्लाम कबूल किया था हजरत उमर फारूक से पहले, इसलिए इनको भी अशर मुबशर में शुमार किया गया, सईद फिल जन्ना, सईद फिल जन्ना, सईद इब्न ज़ैद ये जन्नती है, जन्नती तो सारे हैं लेकिन इनको भी बशारत दी गई नाम के साथ। ये फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला वुदू लिमन लम यज़कुर इस्मल्लाह अलैहि, ला वुदू लिमन लम यज़कुर इस्मल्लाह अलैहि, कि जो आदमी बिस्मिल्लाह न पढ़े वजू में उसका वजू कामिल नहीं, उसका वजू वजू तो हो जाएगा लेकिन सवाब जितना वजू में मिलना चाहिए उतना मिलेगा नहीं। मालूम यह हुआ कि जब आप वजू बना लेंगे तो आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें, उस वक्त शुरू कर लें। उसके बाद एक रिवायत में आपने फरमाया कुल्लो अमरिन जी बाली लम युब्दा भी बिस्मिल्लाही फवा अक्ता, एक रिवायत में फवा अबतर, क्या जिस काम में बिस्मिल्लाह न पढ़ा जाए, अल्लाह का नाम न लिया जाए, वो काम बेबरकत होता है, वो काम बेबरकत होता है। जो भी काम आप कर लें, लिखना शुरू कर लें तो बिस्मिल्लाह पढ़ लें, किताब आप शुरू कर लें पढ़ना तो बिस्मिल्लाह पढ़ लें, और कोई काम आप शुरू करें गाड़ी चलाना शुरू करें तो बिस्मिल्लाह अल्लाह का नाम लेना चाहिए, इसमें बंदे की तवज्जो अल्लाह तबारक तआला की तरफ हो जाती है। अगर खाना खाना हो तो बिस्मिल्लाह पढ़ लें, बिस्मिल्लाह वाला बरकतुल्लाह। एक शख्स नबी करीम सल्लम के सामने खाना खा रहे थे, आप देख रहे थे, तो उसके बाद अचानक अल्लाह के नबी से मुस्कुराया, तो एक सहाबी ने अर्ज किया हजरत आप मुस्कुराए इसकी वजह क्या है, आपने फरमाया वो शख्स खाना खा रहा था और बिस्मिल्लाह के बगैर किसके, शैतान उसके साथ बैठ के
खा रहा था, शैतान उसके साथ बैठ के खा रहा था। तो उस शख्स ने दरमियान में उसको याद आ गया कि मैं बिस्मिल्लाह भूल गया, उसने अब दरमियान में बिस्मिल्लाह पढ़ लिया, बिस्मिल्लाह या वो आखिर रिवायत में आता है। तो शैतान ने जितना खाया था वो सब वापस आ गया उसमें, वो कह किया उसने। अब आप कहेंगे साहब कह कि उसने तो उस आदमी ने फिर कैसे खाया, क्या करेंगे? जाहिर सी बात है ये हमारी समझ में आए या ना आए, लेकिन वाकया यही है। वाकया आप कहेंगे जनाब मैं बिस्मिल्लाह के बगैर खा लूंगा, देख लीजिए चार दाने मैंने प्लेट में रख लिए, कितने? चार दाने, चार अंगूर रख लिए, एक दो तीन, चारों के चारों मैंने खाए, शैतान ने क्या खाया? कुछ भी नहीं। लेकिन बिस्मिल्लाह के बगैर खाएंगे आप, जरूर शैतान खाएगा इसको। क्यों शैतान खाएगा? कैसे खाएगा हमें मालूम नहीं है। आपने उन लोगों को देखा जिनके साथ जिन रहता है, ये मत जिन चाहो सुई, एक एक त्रामी खाना खाते हैं। एक शख्स में मैं जानता हूं, सुशरीफ होना ये मुफ्ती साहब यार समझी बनती है, हाँ एक त्रामी वो खाता है, पूरे एक त्रामी चार आदमी, फिर भी वो कहते हैं फिर फाक है, हालांकि सारे लोग वहां बैठेंगे किनारे किनारे में, सारा वो खाएगा गिन गिन के, तब भी क्यों अंदर से कहां चला जाता है अल्लाह वाला, अंदर को चुका सन तमिस, इसलिए एक त्रामी खाने के बाद बेचारा वो भागता रहता है, खाता रहता है वो बेचारा, दोनों मुझे मन शांति वही क्या करो है, उसके साथ जिन्नात लगा हुआ है, वो भागता ही नहीं उससे, वो खाता है तो वो खा लेता जिन, अब वो थोड़ा बहुत है इसमें ईद चवन। तो ये तो हमारे आंखों के सामने मिसाल है कि एक आदमी सारा खुद खाता है, अपने मुंह में डाल देता है, लेकिन अंदर कहां चला जाता है कुछ पता नहीं चलता। तो जब अल्लाह के नबी ने फरमाया जो आदमी बगैर बिस्मिल्लाह के खाना शुरू करेगा शैतान उसका साथी होगा, शैतान उसका बेबरकत हो जाएगा खाना। और क्या वरीद है कि शैतान वाकई यकीन खा लेता हो अंदर को छोड़कर, इधर से ही बाहर से ही। तो उसने वापस क्या कर लिया, किस तरह वह कर लिया, क्या कर लिया, मगर आपने फरमाया। खुलासा यह है कि शैतान को अपने साथ रहने का मौका नहीं देना चाहिए, इसलिए बहुत सारे मौकों के ऊपर बिस्मिल्लाह पढ़ने का ताकीदी हुक्म है, उसमें खाने खाने के भी तज़किरा आ रहा है। तो फरमाया कि उसका वजू नहीं जिसने वजू में क्या बिस्मिल्लाह नहीं बोला, तो वजू तो हो जाएगा लेकिन वजू में वो बरकत नहीं रहेगी। इसलिए आदमी का मिजाज ऐसे होना चाहिए हम लोगों का, हर काम में बिस्मिल्लाह, हर काम में बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्लाह, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए। और आगे फरमाया ला सलात लिमन ला वजू लहू, जिसका वजू नहीं उसकी नमाज नहीं, जिसका वजू नहीं यानी वजू है ही नहीं, आके अल्लाह पर कर लेगा इसकी नमाज ही नहीं होगी, और अगर वजू था टूट गया तब भी इसकी नमाज नहीं। वजू कैसे कैसे टूटता वो पहले आ भी चुका है, अलबत्ता एक बात इस वक्त फिर जहन में आ गई, तहारत अलग है वजू अलग है। वजू के अंदर ये तीन आजा धुले जाते हैं, चेहरा दोनों बाजू खोनियों समेत, सर का मसा और पांव, ये है वजू। इस्तिंजा के इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन अगर किसी आदमी का वजू टूट गया है किसी भी वजह से, खून निकल आया, रीह निकल आ गया, रीह खर्च हुआ, तो बहुत सारे कश्मीरी लोग जाके तहारत कर लेते हैं आगे अल्लाह अकबर, बेचारों को मालूम नहीं, उनसे कहते हैं कि आपने वजू नहीं बनाया, कहते हैं कि मैं कब फुट वजू, मैं फुट तहारत ही होती, यानी जब रीह खारिज हो जाता है वो कहता है कि मैं फुट क्या तहारत, फुट में, इसलिए मैं तहारत करके आ गया। तो जाहिर सी बात है उसका तो वजू ही टूट गया है, तो तहारत उस वक्त करनी नहीं थी, उसको तो बाकी वजू बनाना था। इसका उल्टा भी है, क्या जब तहारत की जरूरत नहीं होती उस वक्त तहारत कर लेते, उसको तहारत, जैसे कि कोई आदमी है मस्जिद में आके बैठ गया, अब वो सो गया टेक लगाकर, अब उसको मालूम है कि टेक लगाने से वजू टूट जाता है, अब जाके वो तहारत भी कर लेगा, वजू भी बना लेगा। हालांकि उस वक्त सिर्फ वजू बनाने का हुक्म है, तहारत करने का हुक्म नहीं, इसे कि तहारत का हुक्म उस वक्त लगता है जब उस जगह पर कोई नापाकी लगी हुई हो, और वो आदमी सो रहा था टेक लगाकर, अब जब वजू बनाने के लिए जाएगा तो तहारत की जगह को धोना नहीं है, इसलिए कि वो तहारत की जगह बिल्कुल उसमें कोई गंदगी वगैरह नहीं लगी हुई है। अच्छा री खारिज हो जाएगा, री खारिज होने से भी वो जगह गंदी नहीं समझी जाती है, वजू तो टूट गया लेकिन उस जगह को धोना जरूरी नहीं, क्यों रीह का हुक्म अलग है और पेशाब वगैरह का हुक्म अलग है, वो एक गैस है, पेशाब लग जाएगा कपड़े पर तो धोना है, लेकिन गैस लग जाएगा
कपड़े के अंदर कपड़ा धोना जरूरी नहीं, वरना अगर किसी का रीह खारिज हो जाएगा उसको हुक्म दो मिलने चाहिए, क्या? एक तो तुम तहारत कर लो, एक कपड़े को धो लो, कपड़ा छेल लूठे नहीं थे, लेकिन कोई इसका हुक्म नहीं देता है। इसका मतलब तो ये हुआ कि रीह जब खारिज हो जाएगा उस जगह का धोना जरूरी नहीं है। हाँ, अगर पेशाब लग जाए कपड़े में तो पेशाब हाथ बदन पर लग जाए बदन भी धोना जरूरी है, कपड़ा कपड़े पर लग जाए तो कपड़ा भी धोना, लेकिन रीह इसका असर आदमी के बदन के ऊपर भी पड़ जाएगा, तब भी वो बदन धोना नहीं है, कपड़ा भी धोना नहीं, अलबत्त वजू टूट गया, मुकम्मल वजू बनाना उसके लिए जरूरी है। इसलिए फरमाया ला सलात लिमन ला वजू अलहू, उस शख्स की नमाज नहीं जिस शख्स का वजू नहीं। आगे और एक रिवायत है, हज़रत लकीत इब्ने सबुरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اخبرني عن الوضوء, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह पूछा कि हजरत मुझे वजू के बारे में बता दीजिए, मैं को दरखास्त हजरत मैं हिचना हूं वजू। आपने फरमाया आसबिकल वजू, आपने फरमाया देखो जब भी वजू बनाओगे मुकम्मल वजू बना लेना, क्या बना लेना? कामिल वजू बना लेना। तो कामिल वजू कैसे हो जाएगा? कामिल वजू तब हो जाएगा जब आदमी सुन्नत के मुताबिक वजू कर लेगा। किसके मुताबिक? सुन्नत, मिसवाक कर लेगा, हर वजू को तीन तीन मरतबा धो लेगा, और इसी तरह से बिस्मिल्लाह पढ़ लेगा। तो जब ये सारे काम करेगा तो तब उसका वजू कामिल हो जाएगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद वजू के कामिल होने के लिए दुआ मांगते थे, हमारी तरबियत के लिए क्या फरमाते थे? اللهم اني اسالك تمام الوضوء وتمام الصلاه وتمام مغفرتك ورضوانك। इसका तर्जमा या अल्लाह मैं आपसे कामिल वजू की दरख्वास्त कर लेता हूँ कि मेरा वजू कामिल हो, व तमाम सलाह मेरी नमाज क्या हो? मुकम्मल नमाज हो, व तमाम मगफिरतिक या अल्लाह मैं कामिल मगफिरत की दरख्वास्त कर लेता हूँ। ये नहीं कि कुछ गुनाहों की मगफिरत हो गई कुछ नहीं, ये तो हमारी तालीम और तरबियत के लिए आपने फरमाया, वरना आपका वजू भी कामिल था, आपकी नमाज भी कामिल थी, और आप गुनाहों से मासूम और मनज़ोर पाक थे। और रिज़वानिक या अल्लाह मैं आपकी खुशनुदी का सवाल करता हूँ, कामिल खुशनुदी, आप मुकम्मल मुझे खुश हो जाए, मुझसे राजी हो जाए। ये दुआ आप पढ़ते थे, और इस दुआ को सहाबा किराम ने नकल किया और मुहद्दिसीन ने इसको अपनी किताब में नकल किया। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका तमामल वुज़ूइ व तमाम सलाती व तमाम मगफिरती का व रिजवानी का, एक रिवायत में व तमाम रिजवानी का, इस दुआ को पढ़ना चाहिए। अगर अरबी के ये अल्फाज याद न रहे तो अपनी जबान में पढ़ सकते हैं, या अल्लाह मेरा वजू कामिल हो, मैं कामिल वजू, कामिल नमाज, कामिल मगफिरत, मुकम्मल मगफिरत, मुकम्मल आपकी खुशनुदी का दरख्वास्त कर लेता हूँ। तो किसी भी जबान में आप मांग लेंगे तो दुआ के फवायद आ जाएंगे। और अगर अरबी के अल्फाज हों जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबानी मुबारक से निकाले हैं, वाहवा नूर नला नूर, तब तो बरकत का क्या कहना। आगे हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, चूंकि बाब चल रहा वजू का, इसलिए मुख्तलिफ तरीके से मुहद्दिसीन हर हर उस रिवायत को वो नकल करते हैं। बहरहाल यह रिवायत अभी अधूरी है। अस्बिकिल वुजूआ, वजू मुकम्मल करो, वखल्लिल बैनल असाबिअ, उंगलियों का खिलाल कर लो, उंगलियों का, हाँ उंगलियों के अंदर हाथ की उंगलियां भी आती हैं और पांव की उंगलियां भी आती हैं। हाथ की उंगलियों का तरीका क्या है? जब आप वजू करेंगे पांव को धो ले, हाथों को धो लेंगे तो यूं आप कर लेंगे, यूं भी कर सकते हैं, बस खिलाल हो गए। वैसे हाथ की उंगलियां चूंकि कुशादा कुशादा रहती हैं, इसमें तो इसका अंदेशा नहीं है कि हाथ जो है वो कहीं खुशकरा दिया, क्योंकि बार बार पानी में हाथ डालते हैं और उंगलियां कुशादा कुशादा भी हैं, लेकिन फिर भी आपने फरमाया उंगलियों का खिलाल करो, लेकिन पांव की उंगलियों का खिलाल जरूर करना चाहिए। क्यों? इसलिए कि पांव तो एक ही मरतबा धोए जाते हैं, धोए तो तीन मरतबा जाते हैं, तो उसका पानी के साथ ज्यादा वो बार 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 टच करने की जरूरत जितना हाथों को है। बस चेहरा धो लो, हाथ धो लो, और फिर मसा कर लो, पांव बाजू को धो लो, फिर हाँ पांव को धो लो, तब भी नस्त मजाब लदू, क्या लदू? नाक को खूब साफ कर लेना और पानी ऊपर तक चढ़ाना। इल्ला अन तकुना साइमन, अलबत्ता अगर आप रोजे से हैं तब ऐसा न करना, तब ऐसा न करना, क्योंकि कुल्ली में तो गरगरा भी किया जाता है, गरगरा करते हैं कुल्ली करते वक्त, गला साफ कर लेते हैं खासतौर से गुसल के वक्त, लेकिन अगर कोई आदमी रोजे से है
तो उस वक्त एहतियात करना चाहिए, उस वक्त गरगरा करने की जरूरत नहीं है और नाक में ऊपर तक बहुत ज्यादा मुबालगा करने की कोई जरूरत नहीं है, नरम हिस्से तक पहुंचा दो फर्ज अदा हो गया। लेकिन आपने फरमाया बालिग फरिश्ते शाक, अच्छी तरह से बेहतरीन अंदाजे से आप क्या कर लें, नाक में पानी चढ़ा लीजिए। लेकिन साथ में भी फरमाया इल्ला अंत कुन साइमन इल्ला ये कि आप क्या हो, रोजे से। ये तो है आम वजू के बारे में। लेकिन सुबह जब आदमी बेदार हो जाएगा नींद से, वो रिवायत आगे आएगी कि उसमें आपने फरमाया कि जब आदमी सो जाता है तो शैतान उसके नाक के नथरू में बैठता है, किसमें, बहुत रात गुजारता है और उसके अंदर वसवसे वगैरह डालता रहता है। कभी कहता अलैक लैलन तवीला, आया आशर आठ वारिया बोल शौक ताइन मुंश नमाज वारिया काम इतिसकाल ट्यूशन अच्छे खास जमात निमस पढ़ी। कभी ऐसा भी होता है, इसे वसवसा डालता है। आपने फरमाया जब आप बेदार हो जाएंगे तो नाक को पूरी तरह साफ करके झाड़ दो ताकि शैतान के असरात खत्म हो जाए। इस रिवायत की शरह में शारहीन फरमाते हैं, इससे पता चलता है बुरा इंसान बुरा शख्स जहां भी बैठेगा उसकी बुराई के असरात रहेंगे, सालेह इंसान सालेह फर्द जहां भी बैठेंगे उसकी नेकी के असरात पड़ जाएंगे। देखो इबलीस आया और नाक में बैठा तो नाक के अंदर उसके असरात आ गए, इसे खास तौर से नाक को झाड़ने का हुक्म दिया गया। इसलिए मशाइख जो है इसके लिए एक जिक्र तजवीज करते थे, उसको पास अनफास कहते हैं। क्या पास अनफास? अब तो ये चीजें सिर्फ किताबों में रह गई हैं, इसलिए कि अब इसकी तरफ कोई ध्यान देने वाला नहीं। और बहुत लोग तो इसको हकारत की नजर से भी देखते हैं। अब देखा कोई मुराकबा कर रहा है, कहने है ये क्या योगा कर रहा है, इसने क्या कर लिया। हालांकि योगा तो उसको तो कुफर भी लिखा है बाज उलमा ने कि उसमें गैरुल्लाह का तसव्वुर होता है और अल्लाह ताला को वो मानते भी नहीं है, वो उन लोगों की शुरुआत है और वो बाकायदा एक्शन किया जाए, कभी हाथों को यूं रखा जाता है कभी असामने को रखा जाता है। तो ये तो अल्लाह अल्लाह कर रहा है, ये तो अल्लाह के ध्यान में बैठा हुआ है, जिक्र जुबानी कर रहा है जिक्र कल्बी कर रहा है। तो मशायख ने एक जिक्र रखा सांस का जिक्र, किसका, उसको पास अनफास कहते हैं। सांस ले लिया तो अल्लाह पढ़ लिया, सांस में जब छोड़ा तो हु पढ़ लिया। ला इलाहा इल्लल्लाह का भी जिक्र है सांसों में, लेकिन यह जिक्र जो है बहुत आसान है कि मुंह बंद करके सो जाए, खासतौर से उस वक्त तो खासतौर से सांस ले लिया अल्लाह पढ़ लिया, छोड़ दिया तो हु पढ़ लिया। फिर आदत बन जाती है, आदत बन जाती है कि 24 घंटे आदमी जो है वो इसके वो आदि हो जाता है। मैंने एक शख्स को खुद देखा, एक मतलब एक खानका में बहुत सारे लोग थे, तो उसमें मैंने देखा हालांकि वो सोया हुआ था लेकिन उसके सांस से बराबर अल्लाह की आवाज निकल रही थी, बराबर अल्लाह की, हालांकि तो वो सोया हुआ था। इसे मशक होती है बहुत। तो इस तरह से असरात जो है शैतान के पड़ जाते हैं। फरमाया कि आप नाक को क्या कर लो, साफ कर लो, कि शैतान रात में जो बैठता है इंसान की किस्म में नथनों में बैठता है, रात गुजारता है। बहरहाल ये रिवायत आ गई तो इसमें यह फरमाया कि एक तो उंगलियों का मसा करना चाहिए और वजू को मुकम्मल करना चाहिए, और दूसरी बात यह है कि इस्तिनशाक नाक के अंदर पानी खूब चढ़ाना चाहिए, इल्ला है कि आदमी रोजे से हो। रोजे की हालत में ऐसा नहीं करना चाहिए, क्यों, इसलिए कि नाक का ताल्लुक तो किसके साथ है, हलक के साथ। तो नश्ते दवा श्रावण हटिस्मन अभी के साथ, तो दवाई के असरात तो महसूस होते हैं क्योंकि वो कड़वा कड़वा उसका मजा आता है, कड़वी दवा होती है तो, लेकिन पानी का जो एहसास नहीं होगा, इसलिए आपने फरमाया कि उसमें मुबालगा न करें इस्तिनशाक के अंदर। बराले अभी वजू का बयान चल ही रहा है, इसमें वजू की और भी रिवायतें आएंगी जिसके अंदर जो है वो बाकी मसाइल भी आ जाएंगे, वो खिलाल के बारे में, दाढ़ी के खिलाल के बारे में और उंगलियों के खिलाल के बारे में, और इस तरह से बहुत सारी रिवायतें जो है उसमें आ जाएंगी इंशाल्लाह आगे को। तवे एक शख्स दशवे रिवायत पाजि कि मस्जिद मंज नो तेल कड़ क्या खोर खो तो लागन दचुन तुम्हें हे कित हे बस खोर खोर कौर दचुन कित लागो दोपन वह कस वन बुजर्ग अस न हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई अल रहमा दोपन बहस तूर आज पड़ तिंदे मस्जिद मं नमाज बुत तमें नजर सह न, इसलिए बूठ सह नजर कि मौलाना कित न क्या कर। तो मौलाना उस अंदरक थोमुत यह कतन आत बूट अलम बहरहाल बूट हजार चपुन
तो सह पान वन कि मे हा व मौलाना कोर यह अंदर बूट थरामदी ना थोन ब्रोट कौन गोड़ बूट नबर कुन वो पान कत मस्जिद मज अम कोड़ खोड़ खोर यह थोन बूटस पे कत पे खोड़स खोरस पे थोन खोड़ खोर सद कथ अम दछुन खोर कड़न तो सह त्रो सद कथ मज बूटस मज तो लोगन दछुन खोर पत् लोगन खोड़ दोपन वन आव मे समझ अमु मने गल इंसान ने अच्छे तरीक खोड़ खोर कौर चाहे पे बूटस पे थन या मत थन मगर लाग कस खोर दछुन खोर हुकुम से दछुन खोर लागू ये हाथों से काम लिया जाता है लेकिन पाओं से काम ये नहीं लिया जाता है और पाओं की उंगलियां चूंकि बिल्कुल करीब करीब रहती हैं बाज मरतबा तो बिल्कुल बंद रहती है इसलिए पाओं की उंगलियों का खिलाल खासतौर से करना चाहिए। उसका तरीका क्या है? दाया पाओं जो है तो एक रिवायत में आगे आएगा कि जो छोटी उंगली है इससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिलाल किया है। किसका? उंगलियों का। इसका तरीका यह है जब आप दाया पैर धोएंगे तो दाया पैर के जो सिंगली है उससे शुरू करेंगे ऐसे ऐसे इस तरह से आप उसको पूरे को क्या कर लें? खिलाल कर लें। पर जो है वो बाया पांव का कर लें अंगूठे से लेकर आखिरी तक उसको खत्म कर लें तो इस तरह से पांव की उंगलियों का खिलाल हो जाएगा। ये आपने फरमाया वह बालिग फिर इस्तिनशाक फरमाया कि इस्तिनशाक में मुबालगा करना इस्तिनशाक को मानेगा।